हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। सो गाइस, आज आपको दिखाएंगे हम तोरी। देखिए गांव की तोरी, इसमें होती है दाल। जी हाँ दोस्तों, इसमें होती है दाल पहाड़ी स्टाइल में, उत्तराखंड में। और एक देखिए गाइस, हरी हरी दाल, हरा हरा मौसम। ये देख सकते हो आप, नजर दूर पास ला के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए गाइस, ये वादियाँ पहाड़ में ही होती है गाइस। आपको देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा। ये देखिए गाइस, पसंद आया हो यार तो